15 साल। समय बदल गया, लोग बदल गए, पर कुछ एहसास वैसे ही ठहरे रहे, जैसे सूखी मिट्टी पर पहली बारिश की खुशबू। कॉलेज के दिनों में रोहित और अनाया सबसे अच्छे दोस्त थे। कक्षा से लेकर बस स्टॉप तक, नोटबुक से लेकर हंसी मजाक तक, सब कुछ वे साथ बांटते थे। दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए एक नरम सा कोना था, पर किसी ने कभी कुछ कहा नहीं। डर था कि अगर बोल दिया तो दोस्ती कहीं टूट न जाए। फिर जिंदगी अपने हिसाब से चल दी। रोहित नौकरी के लिए दूसरे शहर चला गया, अनाया की शादी हो गई और प्यार बस दिलों में ही रह गया, बिना आवाज, बिना इजहार। एक सर्द दोपहर त्योहार के लिए रोहित अपने गांव लौटा। वही गलियां, वही सरसों के खेत, वही पुराना बरगद का पेड़, और वही खड़ी थी अनाया, जैसे समय उसके पास ठहर गया हो। उनकी आंखें मिली, सांसें रुक सी गई, और 15 साल एक पल में टूट कर बिखर गए। अनाया, रोहित, स्वरों में वही कंपन जो दिल में छुपे अनकहे शब्दों से भरा था। पुरानी पत्थर की बेंच पर बैठकर पहली बार उन्होंने वो कहा जो कभी कह नहीं पाए। रोहित ने धीमे से कहा, मैं हर दिन तुम्हें बताना चाहता था, पर डरता था कि कहीं तुम दूर न हो जाओ। अनाया की आंखें भर आई। मैंने भी हमेशा तुम्हारे दिल की बात समझी, पर लगा कि तुम सिर्फ दोस्ती ही निभा रहे हो। दोनों हल्का सा मुस्कुराए और उसी पल समझ गए कि एक पूरी उम्र का प्यार उनकी अपनी चुप्पियों में खो गया था। दोनों के अपने अपने परिवार थे, बच्चे, जिम्मेदारियां, रिश्ते, सब कुछ। पर आज जो सच सामने आया था, उसने दिल को भीतर तक हिला दिया। न इस सच से कोई शिकायत थी, न कोई उम्मीद, बस एक चुभन थी कि जो प्यार कभी खिल सकता था, वो डर की वजह से अधूरा रह गया। रोहित ने ढलते सूरज को देखते हुए कहा, काश उस वक्त कह देता। अनाया ने धीमे से कहा, तो आज यूं भारी दिल से अलविदा न कहना पड़ता। खामोशी, धीमी, लंबी और दर्द भरी, दोनों के बीच ठहर गई। चलने से पहले उन्होंने आखिरी बार एक दूसरे को देखा। न कोई इच्छा, न कोई पछतावा, न कोई गलत इरादा, बस एक शांत स्वीकार कि कभी वो एक दूसरे से गहरा प्यार करते थे, और वो प्यार अब उनकी जिंदगी का हिस्सा नहीं, उनकी यादों का सुकून और दर्द दोनों बन चुका था। अनाया ने धीरे से कहा, कुछ लोग जिंदगी में रहने नहीं आते, दिल में बसने आते हैं। रोहित ने हल्के से मुस्कुराते हुए कहा, कुछ कहानियां खूबसूरत इसलिए होती हैं क्योंकि वो पूरी नहीं होती। दोनों अपने अपने रास्तों पर चल दिए, पर उनका प्यार उसी पुराने बरगद के पेड़ के नीचे रह गया, जहां ये कभी बिना बोले खिल गया था।